क्या बात है, मूविंग है, फुल हाईटेक है, बोले फुल पावर। वेलकम ओमान। ये ब्लॉगिंग का यही फ़ायदा है, हर कुछ ही कंटेंट है और सब कुछ ही है हमारा शूटिंग का सेट, क्या ही कर सकते हैं। वेलकम टू, बहुत ही ब्रिलियंट लग रहा है भाई, ऐसा लग रहा है अलादीन के किसी जादुई कारपेट पे है हम। सो जैसे कि आप देख सकते हैं हम पहुंच चुके हैं, फाइनली वी हैव लैंडेड बीच सलूजा। अभी के लिए साइन आउट, मिलते हैं होटल के अंदर, चलिए। सो दिस इज़ द रूम गाइज, स्टे हियर फॉर द नेक्स्ट कपल ऑफ डेज एंड दिस इज़ द व्यू। वेलकम टू मस्कत, दैट इज़ द व्यू। सुबह में अच्छे से दिखेगा। अभी तो ये है रूम, काफ़ी अच्छा रूम है, 9th फ्लोर पे है, ये हूँ मैं। हाय गाइज। सो वी आर हियर नाउ आफ्टर अ फ्लाइट एंड थोड़ा सा पार्टी के लिए भी गए, शेरिडन में जाके हमने सीन देखा एंड अब आ गए हैं वापस रूम में एंड अच्छा लग रहा है। अभी आके थोड़ा रेस्ट करेंगे एंड सुबह ब्रेकफास्ट करेंगे, तो तब मिलते हैं। एंड अभी सोने वाले हैं क्योंकि यहाँ पे टाइम हो गया 3 o'clock एंड इंडिया का टाइम हो गया है 5 o'clock इन द मॉर्निंग। सो कल जल्दी भी उठना है, कल परफॉर्मेंस है, सो उसके लिए टेक्निकल्स पे भी जाएंगे। सो अभी मैं साइन आउट करना चाहूँगा, आज के लिए गुड नाइट, मिलते हैं कल सुबह ब्रेकफास्ट पे। सो गुड नाइट गाइज एंड सी यू टुमारो, लेट्स गो। यो गाइज गुड मॉर्निंग एंड सो हम सुबह उठ चुके हैं, काफ़ी थक गए थे कल, ट्रैवल भी किया था एंड फ्लाइट भी थी। सो अभी उठ चुके हैं एंड अब पता चल रहा है कि होटल के बाहर का जो हमारा व्यू है, जो मेन व्यू है, वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। सो व्यू देखो गाइस, अभी तो फ़िलहाल 9th फ्लोर पे रह रहे हैं हम। सो देखते हैं व्यू कैसा है, यहाँ से सिटी दिखती है पूरी, बहुत अच्छा लग रहा है देख के, थोड़ा सा आपको दिख भी रहा होगा पीछे से, मैं अभी आपको दिखाता हूँ, देखिए व्यू। तो गाइज़ ये व्यू है, ये पूरा सिटी का, यहाँ पर मुझे व्यू मिल रहा है मेरे रूम से, जो कि बहुत ही ए क्लास है एंड बहुत ही अच्छा लग रहा है देख के यहाँ से। तो ये है मस्कत सिटी गाइज़, वेलकम टू ओमान मस्कत। ये गाइज़ वी आर नाउ गोइंग फॉर द साउंड चेक, सो मज़ा आएगा। एंड अभी जाने वाले हैं, शाम का इवेंट है, रेडी होके अभी निकल रहे हैं, थोड़ा बाहर भी चेक करेंगे क्या सीन है एंड साउंड भी चेक करेंगे, माइक चेक करेंगे, थोड़े आर्टिस्ट लोग से मीटअप करेंगे और रैपर्स के साथ में, तो वो भी हम लोग करने वाले हैं। और अब मैं लिफ्ट में आ चुका हूँ एंड अब हम जाएंगे नीचे। ये लिफ्ट बहुत ही फास्ट नीचे जाती है, मतलब काफ़ी ज़्यादा ही तेज़ लिफ्ट है। अभी जाएंगे अपने 3, 2, 1 गो। ये सो जा रहे हैं नीचे फटफट। 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 and the ground floor is here. We're down now. चलिए चलते हैं बाहर। This is the hotel. This is DJ Fresh in the house. Hey, good afternoon, everyone. Yeah. Tonight we have a big event with Yeah. the Beer Saluja. Yeah. Me, DJ Fresh, and a lot of people there is. So stay tuned for it. Yeah, Fresh भाई शुक्रिया, you are a very nice host यार, बहुत शुक्रिया यार, बहुत बहुत शुक्रिया। और राशिद भाई ज़ेर, ये राशिद भाई, चलो चलिए चलते हैं। सेफ्टी फर्स्ट। be traffic jam. Okay. Yeah. And in India the traffic comes after 7. Oh,
in the evening. People do jobs, so 7:30 they start leaving. So guys, जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे साथ में DJ फ्रेश है, जो कि खाली ये अलग म्यूज़िक भी नहीं प्ले करते, बॉलीवुड भी प्ले करते हैं इनका, उसमें भी बहुत अच्छा पकड़ है, बॉलीवुड कमर्शियल. एंड ऑफ कोर्स वी हैव द मैन राइट हियर, राशिद भाई. काफ़ी अच्छा लग रहा है वैसे, दोपहर ठीक ठाक है. एंड अभी जाते हैं स्टेज का टेम्परेचर चेक करते कितना गर्म है. यस, लेट्स गो. गाइस, हम पहुंच चुके हैं और यहाँ पे होने वाला है परफॉर्मेंस. पीछे आप जैसे कि देख सकते हैं ये है बॉल रूम हमारा. सो इट्स गोना बी हियर. तापमान तो काफ़ी तेज़ है यहाँ पर, मतलब कड़कड़ाती धूप है, इसलिए जाते हैं फटाफट अंदर एंड जाके माइक चेक करते हैं अभी क्या सीन है. ओके, सो वी आर हियर. राशिद भाई, एवरीबॉडी. सो होटल से हम आ चुके, हम लोग स्टार्ट करने वाले. दिस इज़ द बिगनिंग. हम ट्रायल के लिए यहाँ पे जस्ट हम लोग आए हैं. तो लेट्स सी, और यू नो हम बेस्ट टू बेस्ट देंगे. श्योर, विल रॉक इट. माइक चेक मेरा भैया आप लोगों को दिखाएंगे थोड़े टाइम में. ये है जगह गाइस, ये है वो रूम. काफ़ी लोग आने वाले हैं, आज रात को पार्टी होने वाली. मिडनाइट पार्टी है, 12 बजे वाली पार्टी है ना? यस, मिडनाइट. दिस इज द मिडनाइट पार्टी. यस, विल रॉक इट मैन, विल रॉक इट. चलो. Here, when you come to the petrol station, when you come to this guy, there's 3 types of petrol. Okay. There is super, there is normal, and there's the diesel. And Yes. Okay. So I told him now I want super. Okay. He told me super is there is no super. There is normal. Not available. Yeah, not available. Okay. And there is one. बहुत अच्छा है. Very strong. It's called Ultimax. Okay. Ultimax for sports car. Sports car. Give you clean. Express. Very clean. Yes, very clean petrol. Okay. Mustang in the house, man. Went away. So speed. Capture this thing. I'm already on. Yeah, it's mountain and all. Awesome. पीछे मस्टैंग स्पॉट कर लिया हम लोगों ने, एक नंबर. ओके, ऊपर चलते हैं पहले एंड फिर आते हैं नीचे. चलो. Okay, and which one? आई एम हैविंग 1 zinger and 1 wing. One zing. 1 zinger and single wing. एक पंख लगा के उड़ूंगा. One zinger sandwich. Just the sandwich. या zing. चल, ये KFC में भर ले रहा है लड़के ने, अपना पूरा थैली भर के ले आया है लड़का. चलो. ये सब लेके आए हैं फ्रेश भाई की पसंद और हमारी सहमति. KFC जिंदाबाद. Actually, he will leave the cell and take our home. Let's go. Let's go. A bit more I would need. Makes sense. Make that a headline. Yeah. Low, a bit low, the mids. I'll check from the downwards. Right, sir. The kick is a bit plastic, brother. The kick has been like it's more of punch. I think
think the kick should be more less. Yes, yes. ऑलराइट सो गाइज व्हाट्स अप, आई एम बैक एंड माइक चेक हो चुका है। थोड़ा टाइम पहले ही मैं गया था। सो पहले हम बाहर गए थे, वहाँ से हम लोगों ने KFC में खाया, थोड़ा सा हम लोग घूमे एंड देन आई वेंट टू द वेन्यू, चेकड विथ माई माइक, सारे ट्रैक्स मैंने दे दिए एंड देन अभी मैं रेडी होने जा रहा हूँ और यहाँ से फिर आधे घंटे में निकलूँगा वेन्यू पे एंड उसके बाद में मेरा परफॉर्मेंस है। सो बस उसके लिए अभी तैयारी चालू होने वाली है एंड आई एम गेटिंग रेडी। सो मैं आप लोग को मिलता हूँ रेडी होने के बाद में एंड उसके बाद वेन्यू का भी आप कंटेंट देखेंगे, मेरे परफॉर्मेंस के भी आप थोड़े ग्लिम्स देखेंगे। सो आई विल सी यू गाइज बैक एट द वेन्यू। सो आई एम गेटिंग रेडी नाउ, सी यू गाइज एंड लेट्स डू दिस। ओके सो गाइज, जैसे कि आप देख सकते हैं मैं रेडी हो चुका हूँ एंड ये है मेरी आउटफिट। थोड़ी देर बाद में आपको पूरा आउटफिट भी देखने मिलेगा अच्छे से। सो आई एम रेडी टू किल द स्टेज नाउ, गोइंग इंटरनेशनल। मस्कत में हूँ, बॉम्बे रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, बीट बॉक्सिंग रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, सिंगिंग रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, रैपिंग रिप्रेजेंट कर रहा हूँ एंड मेरे लिए बहुत ज़्यादा आज ऑनर की बात है कि आज बॉम्बे से मैंने स्ट्रीट से परफॉर्म करके मैं आज यहाँ पर पहुँचा हूँ एंड आज आप जैसे कि देख सकते हैं मैं यहाँ तक पहुँच गया। तो इफ़ आई कैन डू इट, इवन यू कैन डू इट एंड मेरा सपोर्ट हर एक उस आर्टिस्ट को है जो कि कुछ करना चाहते हैं, जो आगे बढ़ना चाहते हैं एंड ऑब्वियसली अपने फील्ड में कुछ भी वो अचीव करना चाहते हैं। आई एम ऑलवेज देयर टू मोटिवेट you guys. So today Veer Saluja representing India, representing Mumbai and at Muscat, Oman. I'm going to kill the stage. See you all in a while. Peace out. So guys, जैसे कि आप देख चुके हैं कि मैं रेडी हो चुका हूँ and before going to the stage I want to thank a couple of people. I want to thank my family for supporting me. यहाँ तक लाने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने मुझे हर चीज़ में सपोर्ट किया है एंड मैं थैंक यू बोलना चाहता हूँ उन सब लोगों को जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया है, ऑल माई होमीज़। सो बिग शाउट आउट टू देम जिनके साथ में मैंने टाइम स्पेंड किया है, अपने मन की बातें शेयर की है एंड उन सब लोगों को भी जो आज तक मुझे छोड़ के गए हैं या जो भी मेरे हेटर्स है, सो उनको भी मैं थैंक यू बोलना चाहता हूँ कि अगर आप मुझे नहीं जाते छोड़ के तो आज शायद मैं यहाँ तक नहीं पहुँच पाता। वो जो आग है मेरे अंदर वो शायद आज मुझे यहाँ तक नहीं लेके आती। आज मैं यहाँ पे खड़ा हूँ आप लोग सबकी वजह से एंड बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने भी मुझे सपोर्ट किया है एंड जिन्होंने भी मेरा कंटेंट पसंद किया है। सो बॉम्बे से ओमान तक मेरी जर्नी रही है, मेरा इंटरनेशनल शो हो रहा है आज एंड आई एम वेरी हैप्पी एंड आई एम वेरी लकी टू रिप्रेजेंट माई कंट्री एट दिस स्टेज। सो गाइज वी आर गोइंग फॉर द परफॉर्मेंस, टाइम हो चुका है, मैं भी जा रहा हूँ परफॉर्म करने के लिए। तो अभी थोड़ी देर में आप मुझे स्टेज पे देखने वाले हैं। सो होटल रूम से मैं निकल चुका हूँ and in a while I'll be at the venue. So see you guys at the venue. Let's rock. I would like to introduce myself to you all. So my name is Veer Saluja and I'm coming all the way from Mumbai, India. And I'm in the Mumbai hip hop scene since the last 7 years. Over there I have won a lot of competitions. I'm beatboxing since last 5 years. I'm rapping since last 6 years and I'm singing since last 9 years. Alright, sounds good. Are you guys ready? Yeah! Ready for the Are you ready for the